अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड पेरेंट्स। आज हम रीडिंग करेंगे डायग्राफ की। इस तरह आप ऊपर RDG रीडिंग लिख लें। आज हम फर्स्ट वाला हिस्सा करेंगे, ये वाला एंडिंग साउंड करेंगे। SH की एंडिंग साउंड करेंगे हम लोग। डेट लगा लें ऊपर 6 मई 2020। तो ये हम डायग्राफ है हमारे पास आज SH यानी कि श साउंड। तो ऐसे पढ़ेंगे जैसे बुक पे भी उन्होंने थोड़ा 2 हिस्सों में डिवाइड करके लिखा है पहले, उसके बाद उन्होंने इकट्ठा करके लिखा है। DID और SH की साउंड है श। डिश, FISH फिश, FIFSH श साउंड होती है इसकी। वैसे तो लास्ट से ये थोड़ी साउंड आगे नहीं जाती, लेकिन फिर भी बच्चों को थोड़ा बताने के लिए आप श साउंड बता सकते हैं। FISH फिश, HUSH हर्ष, RUSH रश, DIDSH श डिश, FIFSH श फिश, HH और U की साउंड होती है ह। U की साउंड की साउंड होती है, जैसे कि अम्ब्रेला, अम्पायर। लेकिन कुछ चीज़ों में इसकी U की साउंड भी यूज़ होती है, जैसे यूनिफॉर्म। तो यहाँ पे इसकी साउंड जो है वो की साउंड आ रही है, क्योंकि कॉन्सोनेंट्स में आ रहा है। स्टार्ट में बहुत कम वर्ड्स में ये U की साउंड देता है, ज़्यादातर ये की साउंड ही देता है। HU ह, श, SH श हश, RUSH श रश, DISH डिश। वैसे बच्चे जब सुनाएंगे पेपर में तो वो इसी तरह सुनाएंगे, DISH डिश, FISH फिश, HUSH हश, RUSH रश। साउंड वाला कॉन्सेप्ट सिर्फ बच्चों को समझाने के लिए है कि साउंड किस तरह बन रही है और किस तरह वर्ड बन रहा है। तो आज आप इतना ही करेंगे। ओके, थैंक यू सो मच। हैव